च्युइंगम कैसे बनता है? देखिए, च्युइंगम बनाने के लिए सबसे मेन इंग्रेडिएंट गम बेस होता है और इसी गम बेस की वजह से च्युइंगम ज्यादा चिपचिपा और तानने पर बड़ा होता है। सबसे पहले गम बेस को मिक्सर में डालकर उसमें फ्लेवर और कलर डालते हैं और इस मिश्रण को थोड़ी देर के लिए मिक्सर के अंदर मिक्स किया जाता है। तो ये जैसे ही पूरी तरह से मिक्स होता है, इसमें मिठास लाने के लिए ग्लूकोज डालते हैं और थोड़ी देर के लिए मिक्स करते हैं। मिठास और बढ़ाने के लिए इसमें स्वीटनर पाउडर भी डाला जाता है और इन पूरे इंग्रेडिएंट्स को लगभग 20 मिनट के लिए पूरी तरह से मिक्स किया जाता है और आखिर में इस मिक्सचर को एक्सट्रूडर मशीन के अंदर डालकर च्युइंगम के साइज का बनाया जाता है।